तो ये पांचवा चैप्टर मीरा के पद जेनु स्वाध्याय सॉल्यूशन पहला प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के एक-एक वाक्य में उत्तर लिखिए पहला मीराबाई किसकी भक्ति करती थी तो मीराबाई श्री कृष्ण जी की भक्ति करती थी मीराबाई को कौन सा धन मिल गया है जो मित्रों पूछाई गेलो जो मीराबाई को राम रतन धन मिल गया है पैरों में घुंघरू देखकर मीरा की सांस ने उन्हें क्या कहा तो भैरव में घुंगरू देखकर मीरा के सास ने उन्हें कुल नासिनी कहा मीरा को विष का प्याला किसने भेजा मीरा को विष का प्याला राणा ने भेजा किसकी कृपा से मीरा ने राम रतन धन पाया है तो सदगुरु की कृपा से मीरा ने राम रतन धन पाया है घना बदा विद्यार्थी मित्रों ने कमेंट हो सर गणित विज्ञान अमने अघरू लगे नहीं समझात तो सर ये संपूर्ण विडियो बढ़ा विडियो नहीं मैं

આ બધું ગૂગલ પ્લે સ્ટોર કે જ્યાંથી તમે ગેમ ડાઉનલોડ કરો છો ને ત્યાં જઈને વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરો ઓપન આ પેજમાં તમારા મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરો ચાર આંકડાનો ઓટીપી આવે પેડ કોર્સમાં જઈ દસમા ધોરણમાં જવાનું ત્રણ થી બાર ધોરણનું છે એટલે બરાબર તમારા ભાઈ બહેન સગા સંબંધીને કહી શકો એક્ઝામ પેપરમાં પેપરો બાર ધોરણના વિડીયોમાં તમાર દસમું ધોરણ સિલેક્શન કરો વિષયમાં જાઓ પાઠવા વિડીયો જોઈ લો बराबर चलो बीजो प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखे गोपाल की भक्ति करते हुए मीराबाई ने किस किस का त्याग किया तो मीराबाई ने श्री कृष्ण को अपने जीवन का एकमात्र आधार बना लिया था इसके लिए उन्होंने अपना सर्वस्व त्याग दिया था उन्होंने अपने भाई बंधु परिवार तथा नाते रिश्ते के सभी लोगों का त्याग कर दिया था मीरा के धन की क्या विशेषताएं है जो पूछे मीराबाई ने अपने सदगुरु की कृपा से राम रतन धन नामक अमूल्य वस्तु प्राप्त की थी मीराबाई उसे अपने जन्म जन्मांतर की पूंजी मानते हैं। इस धन की ए विशेषताएं है कि यह न, ये न तो खर्च होता है और न कोई चोर उसे चुरा सकता है इसमें रोज रोज सवाई वृद्धि होती है मीरा इस भवसागर सागर को किस प्रकार पार करना चाहती है तो मीरा बाई को अपने सदगुरु पर अपार श्रद्धा है वे उन्हें ही भगवत भक्ति प्राप्त कराने का आधार मानती है वे सत्य यानी कि सच्चाई की उस नाव पर बैठकर भवसागर सागर पार करना चाहती है जिसके खेवन हार उनके सदगुरु होंगे प्रश्न तीन निम्नलिखित प्रश्नों के पांच छह वाक्यों में उत्तर लिखिए पहलू भक्ति के मार्ग में कौन सा संकट आया उससे वह कैसे पार हुई तो मीरा कृष्ण की अनन्य भक्त थी कृष्ण के प्रेम में डूबकर उन्होंने सारी दुनियादारी भुला दी थी मीरा कृष्ण की भक्ति में दीवानी हो गई थी यह सब राणा जी को पसंद नहीं आया उन्होंने मीरा को जान से मारने के लिए जहर से भरा हुआ प्याला उनके पास भेजा मीरा इससे विचलित नहीं हुई उन्होंने यह जहर हंसते हंसते पी लिया पर इस जहर का मीरा पर कोई असर नहीं हुआ मीरा के पदों के आधार पर सदगुरु की महिमा का वर्णन कीजिए कहावत है बीनु गुरु ज्ञान न हो गुरु का महत्व सभी ने माना है मीराबाई ने सदगुरु को बहुत महत्व दिया है मीरा सांसारिक जीवन को त्याग कर अपने आराध्य देव श्री कृष्ण की भक्ति पाक, पाकर मगन है वे इसे रत्न की उपमा देती है वे इस अनमोल वस्तु को प्राप्त कराने का श्रेय अपने सदगुरु को ही देती है और कहती है कि राम रतन रूपी धन उन्हें उनके सदगुरु की कृपा से प्राप्त हुआ है की कृपा इस संसार रूपी सागर में नाव के समान है इस नाव में बैठकर मेरा सुरक्षित रूप से इस भवसागर को पार करने के प्रति निश्चित है। तो इस नाव के पद में सदुरु को बहुत महत्व दिया गया है विद्यार्थी मित्रों स्वाध्याय तो बदाज विषय तो क्या तुमने तो खबर वेद डिजिटल एज्युकेशन नाम डाउनलोड कर

ये देखकर लोग उनकी खिल्ली उड़ाया करते थे उनकी सास और राणा को मीरा का भक्ति भाव बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था इसलिए सारा सास उन्हें कुल नासिनी कहती थी और राणा को लगता था कि ऐसे प्राणी को जीवित ही नहीं रहना चाहिए इसलिए उन्होंने मीरा को जान से मारने के लिए विष का प्याला ही भेज दिया था इस प्रकार भक्ति भाव में लीन मीरा को लोग तरह तरह से संबोधित करते थे उचित जोड़ बनाइए भगत देख राजी हुई जगत देखी रोई मीरा के प्रभु गिरधर नागर हर की हर की जस गायो वस्तु अमोलक दी मेरे सदगुरी कृपा कर अपरायो। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो पांचवा प्रश्न आशय स्पष्ट कीजिए पेलु जन्म जन्म की पूंजी पाई जग में सभी खोआयो में पूछायो मीराबाई अपने आराध्य देव श्री कृष्ण के प्रेम की दीवानी है उन्हें प्राप्त करने के लिए उन्होंने अपने भाई बंधु परिवारजनों और सभी सगे संबंधियों से रिश्ता तोड़ लिया है उन्होंने तरह तरह की बदनामियां सही है और लाज शर्म सबको तिलांजलि दे दी है। कहने का अर्थ यही है कि उन्होंने अपना सर्वस्व गवाकर अपने जन्म जन्मांतर की राम नाम रूपी अमूल्य पूंजी प्राप्त की है यह ऐसी पूंजी है जिसका कोई जोड़ नहीं है अगर सत की नाव खेविया सदगुरु भाव तरी आयो ये भी है लो छे। तो सच्चाई मनुष्य का सबसे बड़ा गुण है यदि कोई व्यक्ति सच्चे मन से अपने आराध्य देव का ध्यान करे और उसे सदगुरु का सहयोग प्राप्त हो तो व्यक्ति को भाव सागर से मुक्ति पाना कठिन नहीं है मीराबाई को अपने सदगुरु पर अटूट विश्वास है उनके लिए सदगुरु की कृपा इस संसार महासागर में नाव के समान है इस नाव के सहारे वे सुरक्षित रूप से इस बहुसागर को पार कर लेगी। इस बात का उन्हें पूरा विश्वास है तो आ रते विद्यार्थी मित्रों सरस मजा नो स्वाध्याय सॉल्यूशन पूर्ण थाई छे तो तमारा मित्रों दोस्तों ने चौकस की जान कर दो चैनल में नवा हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दो सुधि रखिए अस्तु जय हिंद जय भारत ऑल द बेस्ट